अपने बेबी को बर्प कराते कराते आपको भी 1 घंटा लग जाता है एंड इतने में ही दूसरी फीड का टाइम हो जाता है। हाय, आई एम डॉक्टर सोनाक्षी एंड आई विल टेल यू द इजीएस्ट वे टू बर्प योर चाइल्ड। आपने इस तरीके से अपने बेबी को शोल्डर पे लेना है एंड जस्ट बिटवीन द शोल्डर आपने एक 8 बनाना है। सो वन ऑफ द टेक्निक इज दिस एंड द सेकेंड टेक्निक इज कि आपने इस तरीके से पहले एक बार 8 बनाना है और दूसरी बार नीचे से ऊपर ऐसे प्रेस करना है। बाय फॉलोइंग दीज टेक्निक्स आपका बेबी विद इन 2 मिनट्स बर्प ले लेगा। सो फॉलो मी फॉर मोर सच एडवाइसेस।